देखिए दोस्तों, ये अब जो चूचू है अब ये परेशान भी करने लगा है। मतलब बहुत ज़्यादा ज़बरदस्ती करने लगा है, खाना मांग रहा है। सुबह मैंने इसको बाहर भी छोड़ा था, चिड़ियों के झुंड में छोड़ा मैंने इसको, और ये वहाँ रुका नहीं, ऐसे बैठा रहा, चूचू करता रहा। उड़ने लगा है, उड़ लेता है, वैसा नहीं कि उड़ता नहीं है, उड़ता है बट जा नहीं रहा है। और दाना अपने आप खाने लायक हो गया है, लेकिन इसको चूचू यहीं करनी है, तो वापस ये तो जा नहीं रहा है। अगर आपको कोई ऐसा तरीका पता हो जिससे कि ये बाहर जा सके तो आप मुझे बताइएगा, सजेस्ट करिए मुझे।